किसी भी जॉब पीस है ना, जॉब पीस में क्या करते हैं, छिद्र करते हैं। जॉब पीस को छिद्र करने से पहले हम इसके जो वाइस है, जो मशीन वाइस इसको बोलेंगे, इसमें हम इसको जो है होल्ड करके अच्छे से कस देंगे ताकि हमारा जॉब पीस जो है स्थिर रहे। ठीक है, वाइस का ये काम होता है, जॉब पीस को अच्छे से जगह कर स्थिर रखेगा। क्या कर रहे हैं अभी आप? ड्रिलिंग। कितने mm का ड्रिलिंग कर रहे हैं? 8 mm। करके दिखाइए। क्या कर रहे हैं अभी आप? ड्रिलिंग। कितने mm का ड्रिलिंग कर रहे हैं? 8 mm। करके दिखाइए।